अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। इस वीडियो में हम देखेंगे मार्केट में जो आजकल गैस की मशीनें मिल रही हैं जिससे हम गैस खींच के प्रेशर ज़्यादा कर सकते हैं, उसमें जो शोर आना शुरू हो जाता है वो कैसे ठीक किया जा सकता है। मुख्तलिफ़ ब्रांड्स की मशीनें हैं हमारे पास, स्टील की बॉडी में भी है, प्लास्टिक में भी। उन सब में लगी अंदर ये ब्लैक वाली मशीन ही होती है, तो उन पे ज़्यादा पैसे ज़ाया करने से अच्छा आप ये ब्लैक मशीन ही ख़रीदें। मसला उनमें भी ये शोर का आ जाता है। तो आज हम देखते हैं कि जब ये बहुत ज़्यादा शोर करना शुरू कर दे ये मशीन, तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। काफ़ी इजी तरीका है, मैं आपको बताता हूँ। अब जब हम इस मशीन को ओपन करेंगे तो इसमें एक ये कॉइल होगा जिसको एडजस्ट करना होगा क्योंकि इसमें स्पेसेस आ जाते हैं। और दूसरी चीज़ जो है, इसकी साइड्स ओपन करके हमें मैग्नेट निकालना पड़ेगा। वो जो कॉइल होता है वो इलेक्ट्रिकल फील्ड बनाता है और ये मैग्नेट लेफ़्ट राइट तेज़ी से मूव करता है। तो इसमें भी ये देखें स्पेसेस आ जाते हैं। अब चलें वीडियो में देखते हैं इनको निकालना कैसे है और इसको फिर फिक्स कैसे करना है कि ये आवाज़ ना करें। अब ये है मशीन के स्टार्ट में आवाज़, और अब मैं आपको मशीन जब ठीक हो जाएगी उसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ कि हमें अभी फ़र्क का पता चल जाए। तो ये आवाज़ वाला मसला हल करने के लिए मशीन के 3 हिस्से हमें खोलने पड़ेंगे। इसका बॉटम, लेफ़्ट और राइट साइडों पे इसके 4-4 स्क्रू हैं और ये बॉटम वाले हिस्से में कुछ ज़्यादा स्क्रू हैं। नीचे जो है वो हमें कॉइल मिल जाएगा जिसको हमने एडजस्ट करना है, और साइडों से हमने मैग्नेट निकालना है जो हमने शुरू में देखा है। तो चलें इसको खोल के देखते हैं। ये इसके निचले हिस्से में आपको जितने स्क्रू नज़र आ रहे हैं ये सब हमें खोलने हैं। तो इनको खोल के आप अलग अलग रख लें। एक चीज़ का ख्याल करें, इसके सेंटर वाले जो 2 स्क्रू हैं वो बाकी स्क्रू से छोटे हैं। तो आपने ये ख्याल करना है दोबारा लगाते हुए आपने वही साइज़ वाले स्क्रू उन होल्स में लगाने हैं, किसी और जगह पे नहीं लगा देना उनको। तो मैं आपको वो स्क्रू भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ये हैं वो 2 स्क्रू, बाकी स्क्रू बड़े हैं साइज़ में और ये जो सेंटर वाले 2 स्क्रू हैं ये छोटे हैं। तो इनको आप अलग रखें और ये छोटे स्क्रू आपने यहाँ पे लगाने हैं। इस चीज़ का आप ख्याल रखिएगा। कवर ओपन करें तो आपको कॉइल नज़र आ जाएगा। ये वो कॉइल है जिसके अंदर मैग्नेट होता है दरमियान में, और वो लेफ़्ट राइट होता है जिसकी वजह से एयर पंपिंग होती है। अब इस कॉइल को अगर आप हिला के देखें तो इसमें लचक होती है, मीन्स इसमें स्पेसेस होते हैं दोनों साइडों पे। या तो ये चल चल के बन जाती हैं या बनाते वक्त डिफेक्टिव कवर का या पैकिंग का मसला होता है कि ये ठीक से यहाँ पे पूरा बैठा नहीं होता। इसको बिल्कुल टाइट होना चाहिए, यहाँ पे इसमें बिल्कुल लचक ना हो। इसकी ये स्पेसेस ख़त्म करने के लिए मुख्तलिफ़ चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो। प्लास्टिक का टुकड़ा आप डाल सकते हैं, एल्फ़ी भी डाल सकते हैं, लेकिन एल्फ़ी फिर ये वाइब्रेट इतना ज़्यादा होता है कि वो फिर टूट जाएगी या वो निकल जाएगा। तो इसका घरेलू जुगाड़ जो है सबसे आसान, आप एक माचिस लें, उसकी तीली ले लें, उसको काटें, ऊपर से मसाला उसका अलग कर दें, और जो बाकी लकड़ी है उसको आपने इस तरह से काटना है कि उसकी नोक बना लें, और वो फिर हम इस जगह पे अंदर ठोक देते हैं। उससे ये होगा कि ये बिल्कुल टाइट हो जाएगा। इस तरह करके अब इसकी ये नोक बन गई। ये सबसे आसान है, सब घरों में ये चीज़ होती है। आप आराम से खोल के 5 मिनट के अंदर ये मशीन अपने लिए ठीक कर सकते हैं। इसमें आपको बाहर से कोई चीज़ ख़रीद के नहीं लानी। तो आप आराम आराम से इसको जितना मैक्सिमम अंदर टाइट ये हो सकता है, इसको हमने फुल अपनी तरफ से टाइट रखना है। हम इस साइड पे भी ये कर देंगे और इसकी दूसरी साइड पे भी इसी तरह हम माचिस की तीली डाल दें या लकड़ी ले लें कोई और, या कोई प्लास्टिक का टुकड़ा लेके वहाँ पे ऐसा फंसा दें कि वो उसको पकड़ ले, टाइट कर दें। इसकी दूसरी साइड पे भी हम बिल्कुल इसी तरह जितनी हमारी लग सकती है उतना हम इसको टाइट कर देंगे। जब आपको बिल्कुल लगे कि ये बिल्कुल सही टाइट हो गया है तो इसका जो बॉटम कवर है इसमें सील होती है। ये एयर सील आपकी ख़राब नहीं होनी चाहिए। अगर ये कहीं से टूटी हुई है तो ये आपको नई डलवा लेनी चाहिए, वरना ये एयर जाती रहेगी यहाँ से, गैस के साथ हवा भी वो खींचता रहेगा और आगे गैस नहीं जाएगी। और अगर आपके पास
नहीं जाने का टाइम तो फिर आप एक सिलिकॉन सीलर मिलती है, एक छोटी सी ट्यूब, वो लेके रख लें घर में। तो वो इनकी सील्स की जगह पे आप लगा सकते हैं जहाँ से सील टूटी होगी। इसको जनरल सिलिकॉन सीलेंट कहते हैं। ट्यूब मिल जाती है जनरल की, किसी भी गाड़ी वाली शॉप से मिल जाएगी। ऑयल्स वगैरह मिलते हैं, ये उनके पास होती है। तो ये जहाँ जहाँ पे आपको प्रेस का निशान नज़र आ रहा है वहाँ वहाँ पे आप ये लगा देंगे तो आपकी जो सील टूटी हुई है वहाँ से हवा अंदर नहीं जाएगी। तो ये आप पूरे इस पे लगा के फिर बॉटम कवर बंद कर दें इसका। ये हमारा कॉइल वाला मसला हल हो गया। अब इसके बाद हमने क्या करना है, हमने मैग्नेट निकालना और उसमें मैं आपको बताता हूँ कि उसको कैसे ठीक करना है कि आवाज़ बंद हो जाए। और कवर बंद करने से पहले आपने ये चीज़ ज़रूर देख लेनी कि जो चीज़ आपने यहाँ पे लगाई है वो सील और इस कॉइल से ज़्यादा ऊपर ना हो। मींस हमें ये जगह बिल्कुल बराबर चाहिए कि वो सील यहाँ पे एयर टाइट बंद हो सके। कटर से काट दें या छुरी से काट दें। अगर लकड़ी आपने यूज़ किया तो फिर छुरी यूज़ कर लें। चलें अब इसका बैक कवर हम बंद कर देते हैं। इस वाले एरिया का काम ख़त्म हो गया। और बिठाते हुए आपने बस फिर एक चीज़ का ख्याल रखना है कि जो दो स्क्रू थे हमारे ये छोटे साइज़ वाले, ये यहाँ सेंटर में लगने हैं। इनको आप किसी और जगह पे ना लगाएं। और बाकी जितने स्क्रू हैं वो बाकी होल्स में जाएंगे। और यहाँ पे अगर कोई ये वाली मशीन ओपन कर रहा है तो ये जो होल दिए हुए हैं ये स्क्रूज़ के नहीं हैं। मैंने ये गलती की थी इसलिए मैं आपको भी दिखा रहा हूँ। मैंने ये दो स्क्रू यहाँ पे लगा के टाइट करने की कोशिश की तो पूरे का पूरा कवर ऊपर उठना शुरू हो गया। ये जब मैंने टाइट किया तो देखें वो नीचे से कवर ऊपर हो रहा है। तो ये होल जो हैं ये दोनों खाली होल रहेंगे। आप ये याद रखें जो बटन है हमारा रेगुलेटर वाला तेज़ आहिस्ता करने वाला, उसके नीचे जो दो होल हैं वो स्क्रूज़ के नहीं हैं, ये पीछे लगेंगे, पीछे जगह खाली है स्क्रू की। तो ये गलती आप ना कीजिएगा। ये बॉटम कवर हमें सही टाइट रखना है क्योंकि अगर ये लूज़ हुआ तो एयर जाएगी और अगर हवा यहाँ से गई तो हमारी गैस के साथ मिक्स होके हमें चूल्हे में प्रेशर नहीं मिलेगा। तो ये पेच सब आप अच्छी तरह से टाइट कर दें। चलिए अब हम इसकी दोनों साइड्स ओपन करते हैं। साइड्स पे हमारे पास चार चार स्क्रू हैं दोनों साइडों पे। इन दोनों साइडों को ओपन करके हम इसका मैग्नेट निकालेंगे क्योंकि मेन शोर जो होता है अक्सर मैग्नेट की वजह से होता है। वो मैं आपको अभी निकाल के दिखाता हूँ। चलिए इसको ओपन करते हैं। सील कवर के ऊपर जो एक स्क्रू है ये भी हमें ओपन करना है। और ये जो हम चीज़ें ओपन कर रहे हैं इनको आप ख्याल से रखेंगे घुमे ना। ये जो प्लास्टिक की सील है इसके ऊपर एक प्लास्टिक का हार्ड कैप सी है और उसके ऊपर स्क्रू लगा होता है। इस सील के नीचे हमारे पास मैग्नेट है। तो इसमें इस सील को खोलेंगे तो हमें मैग्नेट नज़र आएगा, लेकिन जब तक हम दूसरी साइड से भी ओपन करके वो एक सिंगल स्क्रू नहीं खोल लेते तो ये मैग्नेट बाहर नहीं निकल सकता। तो आप दोनों साइडें खोल लें और फिर ये सीलें हटा के मैग्नेट बाहर निकाल लें। ये साइड्स वाली सील उतारते हुए ख्याल रखिए आपने इन्हें डैमेज नहीं करना। अगर ये कहीं पे फंसी हुई है तो उसको उधर ही रहने दें, आपका मैग्नेट इस तरह बाहर आ जाएगा। अब ये है मैग्नेट इसका। और चल चल के रगड़ खा खा के देखें कितना गंदा हो गया है। और अगर आप गौर से देखें तो ये इसमें भी लचक आ गई हुई है, काफ़ी स्पेस बन गया हुआ है। तो होता ये है कि जब ये बहुत स्पीड में वाइब्रेट करता है लेफ़्ट राइट तो इसकी वजह से वो शोर पैदा होता है जो हमें मशीन ऑन करते हुए सुनाई देता है। हम स्पीड जितनी ज़्यादा करते हैं उतना शोर ज़्यादा हो जाता है। तो हमें ये चीज़ ख़त्म करनी है इसकी। अब ये रगड़ने से मिट्टी भी इसकी सारी लगी हुई है, इसको भी हम साफ़ कर लेंगे। और जो इसमें स्पेस आई हुई है इसको भी हम उसी तरीके से बंद कर लेंगे, एल्फी लगा के या मैजिक लगा के, या हम अपने वही घरेलू जुगाड़ जो हमने पहले किया है माचिस की तीली वाला वो करके इसको इस तरह एडजस्ट कर लेंगे कि ये बिल्कुल लचक ना रहे, बिल्कुल बिल्कुल हिले ना ये। तो चलें वही माचिस लेते हैं अपनी और पीस काट के थोड़े पतले पीस काट लेते हैं। और जहाँ पे इनका स्पेस है ऊपर नीचे दोनों जगहों पे
डाल के हम इसको टाइट कर देते हैं अंदर मैग्नेट को कि वो अपनी जगह से हिल ना सके। इसके इस वाले साइड पे भी मैग्नेट, इसमें 2 पीस होते हैं लेफ़्ट राइट मैग्नेट के, तो आप देखें दोनों साइडों पे अगर रखने की ज़रूरत है तो दोनों पे रख लें। और अगर आप इसकी पे कोई एल्फ़ी या मैजिक वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो ये याद रखें मैग्नेट के ऊपर नहीं लगना चाहिए, आप उसकी साइड्स पे डाल सकते हैं। जैसे कॉइल के हमने एक्स्ट्रा जो बाहर लकड़ी निकली हुई थी उसको काटा था, बिल्कुल वैसे ही इसका भी आपने बिल्कुल साथ से काट देनी है लकड़ी, या मैजिक या एल्फ़ी लगाते हैं तो वो ऊपर को ना हो, क्योंकि ये मशीन के अंदर घूमता है, वहाँ पे जगह कम होती है, तो ये बिल्कुल बराबर होनी चाहिए जगह। ये जब आप इसमें इसकी स्पेसेस ख़त्म कर लें फिर तसल्ली कर लें इसको हिला के कि कोई स्पेस बचा तो नहीं है, ये हिल तो नहीं रहा खुद से मैग्नेट, फिर दोबारा इसको आप अंदर डालें। फिटिंग वैसे ही करें जैसे ओपन की थी, एक प्लास्टिक इसके अंदर लगेगा, फिर ऊपर सील आएगी और सील के ऊपर फिर एक और प्लास्टिक आएगा ये वाला। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है, फिटिंग आपकी ठीक होनी चाहिए, सील आपकी फटी ना हो, वरना ये सील मिल जाती है मार्केट में, अगर सील ख़राब है तो ये प्लास्टिक वाली सील आप नहीं लेके लगा लें। इस तरह आपने दोनों साइडों पे जिस तरह हमने ओपन किया था ये एक एक स्क्रू से टाइट कर देना है सील को कवर लगा के, पहले बड़ा प्लास्टिक उसके बाद सील। ये गलत हो नहीं सकता वैसे, अपनी उसमें 3 लेग्स बनी हुई हैं, वो अपनी जगह पे एडजस्ट होता है, तो आप उसको अंदर से ही बिठा के एक एक पेज टाइट करें। उसके बाद फिर आपने ये वाले कवर लगाने हैं, इन कवर के अंदर भी सील्स होती हैं रबड़ की, तो इसमें भी अगर आपकी वो सील लीक हो जाए तो यहाँ से हवा खींचेगा वो, और फिर गैस के साथ हवा मिक्स होगी, आपका चूल्हा नहीं जलेगा। तो इसमें आपने इन सीलों का भी ख्याल रखना है, अगर ये सील्स भी ख़राब हो, इन कवर के ऊपर से होती हैं, तो वो आप सील चेंज करके बंद कर दें। अब यहाँ मेरी ये वाली सीलें ठीक हैं, अब हमारी ये मशीन बिल्कुल ओके हो गई है इंशाल्लाह ताला। इसको अभी हम टेस्ट कर लेते हैं लगा के। 90% अब इसकी आवाज़ बिल्कुल ठीक हो गई है, 10% जो उसका मैकेनिज़्म है उसकी आवाज़ तो आपको आएगी, लेकिन किचन में बिल्कुल महसूस नहीं होगी। ये मैंने ख़ुद करके पर्सनली टेस्ट किया और बहुत अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिला। आप लोग भी टेस्ट करें और कमेंट्स में बताइएगा कैसा रिज़ल्ट रहा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लें और वीडियोज़ के लिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।